हेलो एवरीवन मु पुणी थर आपको स्वागत जनाऊँ आम यूट्यूब चैनल को है लास्ट क्लास रे टाइम एंड डिस्टेंस केतरे क्वेश्चन नंबर 19 पर्यंत होता है ना। आज केतरे आरंभ करवा क्वेश्चन नंबर 20। देखो टू कार ए एंड बी ट्रैवल फ्रॉम वन सिटी टू अनदर सिटी एट स्पीड ऑफ 60 किलोमीटर पर आवर एंड 108 किलोमीटर पर आवर। इफ कार बी टेक 2 आवर लेस टाइम देन कार ए फॉर द जर्नी देन व्हाट इज द डिस्टेंस बिटवीन टू सिटी। देखो जिते बड़े भी दुटा स्पीड देव है ना आ दुटा स्पीड सेम डिस्टेंस देथिबो है ना आ टाइम रो जो डिफरेंस देथिबो तुम डिस्टेंस केमती काढिबो देखो ध्यान से देखो छुआ एडी फार्मूला लिखि देउची डिस्टेंस इक्वल टू कोन हिजो प्रोडक्ट ऑफ टू स्पीड माने s1 into s2 सेवन को डिफरेंस है ना s1 minus s2 into डिफरेंस ऑफ टाइम रो अंतर गुणन कर दो डायरेक्ट बुझी पारुछ ना कौन गुणन कर दब डायरेक्ट टाइम गुणन कर दो किए बुझीपारानी। देख मु पुणी थे कहूँ जिते बड़े दुटा स्पीड देथिबो आ सेम डिस्टेंस कवर करेंगे है ना सेम डिस्टेंस कवर करेंगे आ सेमानकर टाइम टेकन रे जदि डिफरेंस देथिबो डायरेक्ट ए फॉर्मूला पकई तुम किस डिस्टेंस पाई पारिबो है ना। चलो ताले एठी डायरेक्ट से फॉर्मूला पकेबा। चलो ताले कौन कहला रे देखो स्पीड केते अछि रे 60 और 108 देखो ये देखो तो डिस्टेंस टू सिटी रो तो स्पीड केते होछि 60 और केते 108 स्पीड रो डिफरेंस केते हे गला 108 माइनस 60 48 हेबो कनी को है ना। टाइम टेकन और डिफरेंस केते दैछि डायरेक्ट 2 घंटा एठी डायरेक्ट 2 पकई दियो सॉरी गला एटा ही आंसर तो केते 12 55 60 12 चौक 48 हेबो 4 दुणे 8 4 7 28 है ना ता करि पारि 5 दुणे 10 मैं लिखिपारि 27 into 10 माने केतरे छुआ 270 किलोमीटर एटा ही आंसर। ए फॉर्मूला याद करो फॉर्मूला है ना आ तार वैल्यू पुट करो डायरेक्ट आंसर बाहरला तो आंसर केते होला 270 किलोमीटर अति शीघ्र नोट करो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन भी पूरा इजी होछि देखो पूरा सेम है ना। टू कार ए एंड बी ट्रैवल फ्रॉम वन सिटी टू अनदर सिटी एट स्पीड केते 72 किलोमीटर पर आवर छुआ आ केते 90 किलोमीटर पर आवर क्लियर। तो इफ कार बी टेक 1 आवर लेस देन कार ए फॉर द जर्नी देन व्हाट इज द डिस्टेंस बिटवीन टू सिटी। एटा भी से बढ़िया दुटा स्पीड देछि डिस्टेंस सेम अछि बुझि पाछ ना आ टाइम रो डिफरेंस दे देछि देन डिस्टेंस केमती बाहर करिवो किसी करिवार नहीं प्रोडक्ट ऑफ टू स्पीड दुटा स्पीड गुणफल माने केते 72 इंटू केते 90 क्लियर। तो सेमानकर अंतर केते गला 18 टाइम अंतर केते दैछि 1 दैछि ना 16 क्लियर। तो 16 ताले एबे करो 18 चौक 72 माने केते 4 9 36 आंसर केते गला 360 किलोमीटर एटा ही तुमरो आंसर नोट करो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो कौन कहला 22 नंबर। ए मैन कवर ए डिस्टेंस फ्रॉम हिज हाउस है ना टू ऑफिस एट द स्पीड ऑफ 30 किलोमीटर पर आवर एंड रीच कहूँ केते 11 मिनट लेट। इफ ही कवर द एट 40 किलोमीटर पर आवर कहूँ ही रीच कहूँ 4 मिनट अर्लियर व्हाट इज द डिस्टेंस फ्रॉम हाउस टू ऑफिस। देखो एतार पूर्व कौन होता डायरेक्ट टाइम रो किस डिफरेंस देउथला एटा भी सही कंडीशन क्वेश्चनटा देखो दुटा स्पीड अच्छी डिस्टेंस सेम कवर कराऊँगी लेकिन ये डायरेक्ट टाइम रो डिफरेंसटा देना बुझीपाच ना है ना। फास्ट पाई कही के 11 मिनट लेट सेकंड पाई के 4 मिनट पूर्व माने टाइम रो डिफरेंसटा देनी माने टाइम रो डिफरेंस जब आम बाहर करदेबा आराम से काम हो। चलो देखो गोटे मात्र फॉर्मूला अच्छी दुटा स्पीड केस रे जो डिस्टेंस सेम थी है ना तो डिस्टेंस केमती बाहर करवा s1 into s2 बाय s1 minus s2 इंटू टाइम रो अंतर यही फॉर्मूला याद रखी दुटा स्पीड केस रे जो डिस्टेंस सेम थी यही फॉर्मूला पकेबो डायरेक्ट डिस्टेंस पाइबो। देखो एठी लेकिन टाइम रो डिफरेंस देला नहीं हमको है ना एतार पाई एतकी लेट एतार पाई एतकी फास्ट कहला लेकिन आमे बाहर करबा। देखो केमती बाहर करा जा देखो देखो ताले s1 केते ताले को s1 30 किलोमीटर पर आवर देखो रे छमु कहि पारबे s1 स्पीड 1 केते
30 किलोमीटर पर आवर 30 किलोमीटर पर आवर रे जेते बेले जाए कौन हो छुआ तो T1 कौन हो T1 हो कौन छुआ 11 मिनिट लेट है ना 11 मिनिट लेट एटा कही ना बढ़िया कथा एबे जदि S2 है ना एबे जदि सही डिस्टेंस को 40 किलोमीटर पर आवर रे कवर करियो T2 कौन जाउछि T2 होउछि कौन छुआ 4 मिनिट अर्ली 4 मिनिट पूर्व 4 मिनिट छुआ कौन जाउछि अर्ली अर्ली कहि पारो ना फास्ट कहि पारो 4 मिनिट पूर्व रे पहुंचुछि तो 4 मिनिट मु फास्ट लिखि दउछि है ना अर्ली माने 4 मिनिट पूर्व है ना क्लियर तो अर्ली लिखि दउछि अर्ली अर्ली बुझि पाछन देखो तार मु कोन कहिछि दीटा स्पीड तो मिली छी तार पाई टेंशन नेबा नै हमको कोन दरकार छुआ टाइम रो जदि डिफरेंस मिली गला हम आराम से करि परिबा देखो एठी देखो T1 माइनस T2 केमति बाहर करिवो देखो ध्यान से छुआ एठी देखो लेट अछि छुआ एठी अर्ली अछि एठी लेट अछि एठी लेट रे पहुंचिला एठी पूर्व रे पहुंचिला है ना तले जदि ऑपोजिट हुए तले प्लस कर दबो टाइम रो डिफरेंस ता कोन कर दबो छुआ डायरेक्ट प्लस कर दबो एठी लेट एठी अर्ली एठी लेट एठी अर्ली तले कोन करिवो प्लस कर दबो टाइम रो डिफरेंस केमति बारिवो T1 माइनस T2 एठी डायरेक्ट प्लस कर दबो कोन पाई एठी लेट होउची एठी अर्ली होउची जदि एठी भी लेट हेबो एठी भी लेट हेबो ताले माइनस करबो एठी भी जदि अर्ली हेबो एठी भी अर्ली हेबो ताले भी माइनस करबो लेकिन एठी लेट होउची एठी अर्ली होउची विपरीत एठी लेट होउची एठी अर्ली होउची सेमते जदि टाइम ऑपोजिट हे जिवे बुझि पाछ ना कोन कर दबो डिफरेंस ता प्लस कर दबो माने कोइ परिबी 11 प्लस 4 माने डायरेक्ट टाइम रो डिफरेंस केते कोइ पारबो तुमे 15 मिनिट किए बुझी पालानी हेछि तो लेट फास्ट माने कौन करिवो प्लस करिवो माने सेम माने माइनस करिवो आ ऑपोजिट हेबो माने प्लस करिवो चला ताले अब डिस्टेंस केति बारिवो को प्रोडक्ट ऑफ टू स्पीड तो जानिछो 30 इनटू कोन रे 40 डिफरेंस केते 10 है ना टाइम केते 15 लेकिन मिनिट रोछि ताको आवर करो ताले कहि परबी 15/60 एतकी पर्यंत कहार बुझी हेलानी को एटा को समाधान करो ले करि परबी 30 इनटू केते छुआ 40/10 15/60 माने 1/4 है ना तो सुनो सुनो कैंसिल हो गई को पुणी 4 10 40 हो गई को तो डिस्टेंस केते होची को 30 किलोमीटर एटा ही आंसर देखो मु पुणी थरे कहूची एठी देखो डायरेक्ट टाइम रो डिफरेंस देई नथिला है ना एटारे कहूची एतकी मिनिट लेट हेबो एठी कहूची एतकी मिनिट अर्ली हेबो बुझि पाछ ना तो मु कोन कहली जदि लेट लेट हेबो टाइम रो डिफरेंस कोन करिवो डायरेक्ट माइनस करिवो फास्ट फास्ट हेले भी माने अर्ली अर्ली हेले भी डायरेक्ट माइनस करिवो लेकिन ऑपोजिट हेला माने प्लस करिवो एठी लेट एठी अर्ली ऑपोजिट हेला देन कोन करिवो टाइम रो डिफरेंस ता कोन करदो प्लस करदो सेटा ही टाइम रो डिफरेंस हे जिवो कोन सही फार्मूला तो जानिछो पकई दियो डायरेक्ट आंसर है ना एतार पर मु आगोटे करैबी तुम क्लियर हे जिवो चलो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूरा सेम होची देखो ए बॉय कवर ए डिस्टेंस टू स्कूल है ना एट द स्पीड ऑफ 20 किलोमीटर पर आवर रीच हिज कोच स्कूल 3 मिनट अर्ली है ना नेक्स्ट टाइम ही इंक्रीज कोच हिज स्पीड इंक्रीज देखो स्पीड बढ़िबो अबे केते 10 किलोमीटर पर आवर एंड रीच कोच केते 7 मिनट अर्लियर फाइंड द डिस्टेंस ऑफ स्कूल कोच चलो पूरा सेम क्वेश्चन चलो S1 केते तुमरो S1 दला सर 20 किलोमीटर पर आवर है ना सदर T1 कोन होउची T1 कोन होउची T1 होउची केते 3 मिनिट अर्ली 3 मिनिट अर्ली हैला जदि S2 कोन होउची है ना नेक्स्ट टाइम कहूँ तार स्पीड को केते 10 किलोमीटर पर आवर बढ़ेबो देखो बढ़ेबो एबेकार स्पीड 10 नहीं एबेकार स्पीड 10 नहीं 10 बढ़िबो माने 20 प्लस 10 माने केते जेबो 30 एबेकार स्पीड केते जेबो 30 किलोमीटर पर आवर सेतेबे T2 कोन जेबो को T2 कोन कहिला सेतेबे 7 मिनिट अर्ली 7 मिनिट अर्ली है ना चलो डिस्टेंस बाहर करवार कौन फॉर्मूला कही S1 इंटू S2 बाय S1 माइनस S2 इंटू टाइम रो डिफरेंस
लेकिन ये डायरेक्ट देनी ये देखो टाइम रो डिफरेंस किए बाहर कर पारे मु कौन कही है ना मु कौन कही लेट लेट हेले माइनस कर आर्ली आर्ली हेले माइनस कर है ना जदि आर्ली लेट थी ताले प्लस कर टाइम दुईटा जदि अपोजिट थे ताले प्लस कर जदि सेम सेम थी ताले कौन छुआ माइनस कर ये देखो एटी भी आर्ली एटी भी आर्ली ताले सेम अच्छी देन टाइम रो डिफरेंस केमती बाहर करवा डायरेक्ट माइनस कर दो तो ये T1 माइनस T2 कौन हो 7 माइनस 3 मैं तुम्हें केते मानिबो 4 मिनिट मानिबो देखो मु पुणी थे कहूँ आर्ली आर्ली सेम अच्छी माइनस करबो जदि अपोजिट हेबो ताले प्लस करिवो एठी देखो सेम अच्छी एटी भी आर्ली सेम अच्छी माने माइनस करबो देन 7 माइनस 3 माने 4 एबे पकाओ डायरेक्ट डिस्टेंस कौन हो प्रोडक्ट टू स्पीड माने 20 इंटू केते 30 डिफरेंस केते 10 डायरेक्ट देखो 4 मिनट को आवर करो एठी आवर करि पारो जोंठी करछु करो देन 4 बाय मु कहि पारिबो डायरेक्ट केते 60 देखो 4 मिनट को आवर करि गुणी देली क्लियर तो एबे तो समस्त करि पारिबो देखो केमती काटिबो 0 0 गला क्लियर तो करि पारबी 20 तिया 60 3 3 भी कैंसिल हो गला ताले केते कहि पारिबो डिस्टेंस टा 4 किलोमीटर एटा ही आंसर नोट करो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन कौन कहला राहुल कवर ए सर्टेन डिस्टेंस फ्रॉम हिज हाउस टू ऑफिस कहूँ हाउएवर ड्यू टू रेन ही स्टार्ट 9 मिनट लेटर देन द शेड्यूल टाइम एंड इंक्रीज हिज स्पीड बाय 10 किलोमीटर पर आवर देन एक्चुअल स्पीड एंड रीच एट टाइम इफ हिज एक्चुअल स्पीड इज 40 किलोमीटर पर आवर व्हाट इज द डिस्टेंस देखो राहुल दिने घर केते छुआ 9 मिनिट लेट रे बाहर बुझे ना 9 मिनिट लेट रे बाहरी बुझे ना ताले एबे ऑफिस पहुँचे पाए 9 मिनिट लेट हो लेकिन से कौन करी ओरिजिनल स्पीड रे जाऊनी ओरिजिनल स्पीड को जदि केते 10 किलोमीटर पर आवर बढ़े दिए ओरिजिनल रू केते बढ़े देवा 10 किलोमीटर पर आवर बढ़े देवा ताले से टाइम भितर ही पहुँच जाऊँ शेड्यूल टाइम भितर ही पहुँच जाऊँ तुम लेट रे बाहरी लो आ जो स्पीड रे जीवार कथा तुम्हें जो सही स्पीड ही जीव तो निहाती लेट हो तो शीघ्र पहुँचे कौन करते हो टाइम रे पहुँचे कौन करने पड़ो स्पीड बढ़ाते हो बुझीपार ना बुझ आगे ताले ओरिजिनल स्पीड के 40 किलोमीटर पर आवर तो S1 टे केते कही पारबी S1 टा ही तुम के छुआ 40 किलोमीटर पर आवर है ना तो सी तुम्हें भाव कि प्रत्येक दिन के 40 किलोमीटर पर आवर जाऊला है ना आ शेड्यूल टाइम पहुँचुला लेकिन दिने कौन कहूँ सी 9 मिनिट लेट रे बाहरी आ 9 मिनिट जो लेट रे बाहरी आ से 40 किलोमीटर पर आवर हो 9 मिनिट लेट हो तो T1 कौन हो कह ये T1 हो के 9 मिनिट लेट बुझीपार मुझे कौन कहूँ तुम्हें 9 मिनिट लेट रे बाहर है ना आ प्रत्येक दिन जो स्पीड रे जाऊछ आज से स्पीड रे जीव तो पहुँचापी कौन जीव छुआ 9 मिनिट लेट हो लेकिन तुम्हें कौन कर लो तुम्हें टाइम भितर पहुँचापी स्पीड टाक के 10 किलोमीटर पर आवर बढ़े मैंने के 50 रे गल है ना जिते 50 किलोमीटर पर आवर जीव से T2 कौन हो टाइम भितर पहुँचो ना लेट ना फास्ट माने कौन हो 0 बुझीपार ना टाइम भितर पहुँची क्लियर तो अब डिस्टेंस के बाहर कर मुझे कहीं बाहर करो प्रोडक्ट ऑफ टू स्पीड S1 इंटू S2 तार डिफरेंस इंटू के डिफरेंस ऑफ 2 टाइम क्लियर एबे एठी देखो टाइम रो डिफरेंस बाहर करो कौन जीवो T1 माइनस T2 एठी देखो प्लस माइनस डाउट हम ना मुझे कौन कहते लेट लेट हेले माइनस करिवो है ना आ अर्ली अर्ली हेले माइनस करिवो लेकिन अर्ली आउ लेट मैं अपोजिट हो माने कौन करिवो प्लस करिवो लेकिन ये देखो प्लस कले भी 9 बाहर माइनस कले भी 9 बाहर क्लियर तो टाइम डिफरेंस के गला से 9 मिनिट ही होगा चलो पकाओ तो डिस्टेंस केमती बाहर 40 इंटू के 50 डिफरेंस के 10 आवर करो आवर कर दो के 9/60 है ना छुआ 0 0 कैंसिल कर दियो काटिदेली 20 दूने 40 20 तिया 60 हेबो 3 3 9 तो 2 5 10 10 3 कहते 30 किलोमीटर यहाँ ही आंसर
किए बुझी पारे को T1 टा ये 9 मिनट लेट हो तुम निजे भाव है ना 9 मिनिट लेट रे जब बाहर आ प्रत्येक दिन जो स्पीड रे जाऊछ से स्पीड रे जीव जदि पहुँचापी भी 9 मिनिट लेट हो है ना तो कौन है 9 मिनिट लेट होगापाई है ना कौन कर तुम स्पीड को 10 किलोमीटर पर आवर बढ़े देछ तो टाइम भितर ही पहुँची गल तो एबे जदि से S1 रे जीवी तो 9 मिनिट लेट हो और एबे जदि S1 रे 10 ऐड करके जीवी पूरा टाइम भितर पहुँची जीवी ये तो प्लस माइनस कर डाउट ही नहीं डिफरेंस के न ही पार पुणी प्रोडक्ट ऑफ 2 स्पीड और डिफरेंस ऑफ 2 स्पीड डिफरेंस ऑफ 2 टाइम करदेल आंसर के बाहर 30 किलोमीटर पर सॉरी 30 किलोमीटर डिस्टेंस के गला 30 किलोमीटर नोट करो शीघ्र चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो ये भी सेम अच्छी ए ट्रेन स्टार्ट फ्रॉम दिल्ली टू भोपाल वाज केते डिले बाय 15 मिनिट बुझे ना 15 मिनिट डिले हो बुझे ना ड्यू टू फॉग एटा मेक अप फॉर द डिले ऑन द सेक्शन को ऑफ केते 75 किलोमीटर ट्रैवलिंग विथ ए स्पीड ऑफ केते 10 किलोमीटर हायर देन एक्चुअल स्पीड फाइंड द एक्चुअल स्पीड ऑफ द ट्रेन किए बुझ पारनी को बुझे ना 15 मिनिट लेट रे जदि छाड़िबो है ना जदि ओरिजिनल स्पीड रे जीवो से 15 मिनिट पहुँचा लेट हो लेकिन लेट न होगा कौन कर स्पीड टाक के छुआ 10 किलोमीटर पर आवर जब बढ़े देछि है ना से इन टाइम भितर ही पहुँची जाऊँगी किए बुझी पारिल ना आ डिस्टेंस के 75 किलोमीटर आमको पचारि व्हाट इज द एक्चुअल स्पीड S1 टा पचारि तो मत एक्चुअल स्पीडटा बिल्कुल जना नहीं लेकिन एक्चुअल स्पीड एवकार स्पीडटा के छुआ 10 किलोमीटर पर आवर हायर अच्छे भलसे बुझ तुम्हें जदि 15 मिनट लेट रे बाहर है ना आ जदि प्रत्येक दिन जो स्पीड रे जाऊछ से स्पीड रे ही जीवो ताले सेडे पहुँचापी भी लेट हो ना लेकिन नो लेट होगा कौन कर स्पीड के छुआ 10 किलोमीटर पर आवर बढ़े देछि आ टाइम भितर पहुँची जाइए चलो ताले S1 मत जना नहीं S1 टा मु नौछि मन करे केते S किलोमीटर पर आवर ठीक है लिखि दउछि S2 टा कोन को 10 बढ़ेबो माने कोई पारबी S + 10 किलोमीटर पर आवर लेट रे बाहरी छो केते 15 मिनट लेट रे बाहरी छो आज ओरिजिनल स्पीड रे जीवो तो T1 तुम लेट ही जीवो ना केते लेट ही जीवो कोई 15 मिनट लेट हबो सॉरी एटा 15 छ केते 15 मिनट लेट ही जीवो है ना लेकिन 15 मिनट तुम लेट रे बाहरी लो आ कौन कौन स्पीड को 10 बढ़े दीछो से तुम T2 कौन छुआ टाइम भितर ही पहुँची जाऊँ 0 मिनट बुझे ना ये ताले बाहर कर शीघ्र डिफरेंस T1 माइनस के छुआ T2 ये तो डाउट होबार नहीं प्लस कले भी डिफरेंस 15 बाहर माइनस कले डिफरेंस के 15 बाहर तो टाइम अंतर कौन हो 15 मिनट हो 15 मिनट को तुम आवर कर दियो 15/60 लिखिपारि 1/4 आमको कौन कौन दुईटा स्पीड जब देथिबो आ टाइम रो डिफरेंस जब बाहरी गला डिस्टेंस केमती बाहरे डिस्टेंस इक्वल टू कौन छुआ S1 × S2 बाय डिफरेंस S1 - S2 इंटू डिफरेंस टाइम चलो अली लेकिन डिस्टेंस दे दी छुआ तो S1 केते होची को S S2 केते होची S + 10 डिफरेंस केते ही जीवो 10 टाइम केते ही जीवो 1/4 डिस्टेंस दे दी छे हमें डिस्टेंस एठी डिस्टेंस बाहर करते कोई नहीं ना एठी ओरिजिनल स्पीड बाहर करते कोई छी तो डिस्टेंस केते दे छी 75 किलोमीटर देखो एठी देखो हमरो x धरि पाई मजबूर ही गला एठी मु x नहीं s नहीं छी तो एठी मु कोन कहबे छुआ x धरि पाई मजबूर ही गला और एटा को जब आम समाधान करवा क्वाड्रेटिक इक्वेशन बाहरिबो सेति पाई आम एटा को समाधान करवा नहीं आम कौन करवा s को एठी पुट करवा है ना से कहछि व्हाट इज द ओरिजिनल स्पीड कहछि ओरिजिनल स्पीड कहछि माने s मांगी छ हमको तो ऑप्शन रे देखो केते केते देछि को 50 60 55 45 है ना देखो एठी लिखु छै 50 देछि 60 देछि 50 60 55 45 55 गोटे देछि और देछि 45 गोटे देछि है ना हमको पचारे कौन लास्ट रे फाइंड द एक्चुअल स्पीड ऑफ द ट्रेन देखो रे छुआ फास्ट ऑप्शन को 50 को नउछि 50 को पुट कले कौन हम है ना
एथिपाई आम ऑप्शन रु पुट करवा कौन कहना आमको पचार एस रो डाटा आमको पचार कौन व्हाट इज द स्पीड ऑफ ट्रेन कही ओरिजिनल है ना एक्चुअल स्पीड ऑफ ट्रेन कही एक्चुअल स्पीड ऑफ ट्रेन कौटी हो ऑप्शन ऑप्शन को पुट कर दियो कौटा साटिस्फाई करुँची मु फास्ट 50 को नेउछि तो 50 को पुट करवा 50 हो 50 प्लस 10 माने 60 हो गला बाय तले केते होछि 10 इंटू केते 1/4 है ना तो 0 कटि गला 6 0 कटि गला एटा केतला 15 चौक 60 15 पंचांग केते गला 75 किलोमीटर देखो तो 50 को जिते बेले मु एटी पुट कली एई साइड भी कोन बाहरिला 75 बाहरिला आ एई साइड भी केते बाहरिला एई साइड तो अछि केते 75 तले मु कहि पारिबी एनसरटा केते हिजबो एतार एनसरटा एतार एनसरटा केते हिजबो ट्रेन रो ओरिजिनल स्पीड 50 किलोमीटर पर आवर बुझि पाछन ऑप्शन को पुट करो ए देखो 50 को पुट करला पर एई साइड भी 75 बाहरिला और सेई साइड भी 75 बाहरिला माने सेई साइड तो देइछि ऑलरेडी क्लियर तो आंसर कोड हिजबो ट्रेन रो ओरिजिनल स्पीड केते 50 किलोमीटर पर आवर नोट करो शीघ्र देखो एठी भी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इजी अछि इन ए फ्लाइट कहूँ ऑफ 1200 किलोमीटर है ना इन हाँ कौन कहला इन ए फ्लाइट ऑफ केते कहूँ 1200 किलोमीटर एन एरोप्लेन वाज स्लो डाउन ड्यू टू वेदर एंड इट्स एवरेज स्पीड फॉर ट्रिप इज रिड्यूस बाय केते 300 किलोमीटर पर आवर एंड ड्यूरेशन ऑफ फ्लाइट इनक्रीज बाय माने लेट हो गला जदि तुम स्पीड को कमे देबो देन टाइम तो अधिका लागबो ना पहुंचे बाय केते कहला 40 मिनट अधिका लागिला फाइंड द एक्चुअल स्पीड ऑफ द प्लेन पूरा सेम बुझी पाछन छुआ चलो तो एठी कहि पारबी हमको कौन पचार छी फाइंड द एक्चुअल स्पीड ऑफ द प्लेन तो एक्चुअल स्पीड जଣା नहीं एठी S1 कोन हिजबो तुम मानि नियो S S2 कोन हिजबो कमै छो S2 कोन करि छ तुमे कमै छो आ स्पीड टाकू जेतले कमै छो छुआ केते 300 किलोमीटर पर आवर है ना से तुम कौन हो 40 मिनट एक्स्ट्रा लगुच है ना तो प्रत्येक दिन जमती जाऊल जी सेमती ही जीवो तो तुम समय भितर पहुँची जीव ये T1 कौन हो T1 ये जीव कौन छुआ 0 हो लेकिन तुम्हें बड़े जिते बड़े स्पीड टाक कौन कर कमे देव देन ए पहुँचवार ड्यूरेशन केते 40 मिनट अधिका लगुच कही पार्बी 40 मिनट लेट 40 मिनट कौन हो लेट हो एटा तो कही ना बिल्कुल डाउट है नहीं फाइंड द एक्चुअल स्पीड ऑफ द प्लेन लेकिन डिस्टेंसटा केते अच्छी 1200 किलोमीटर तो पुणी तो सही फॉर्मूला हो गला डिस्टेंस इज इक्वल टू S1 इंटू S2 बाय डिफरेंस इंटू केते टाइम एटा तो करवा चलो ताले करो शीघ्र S इंटू S माइनस केते छुआ 300 हो बाय डिफरेंस स्पीड केते हो 300 देखा ना एटा 300 छुआ 300 है ना ये देखो T1 माइनस T2 डिफरेंस केते हो एटा डाउट हो ना T1 माइनस T2 केते हो डिफरेंसटा 40 मिनट है ना ये प्लस कले भी 40 ही बाहर माइनस कले भी 40 हो डिफरेंसटा केते हो 40 मिनट हो और 40 मिनट को तुम आवर कर दियो 40/60 20 दुणे 40 20 3 60 हो पारबी है ना तो 2/3 इक्वल टू केते लिखि पारबो डिस्टेंस केते देछि डिस्टेंस तुम देछि 1200 किलोमीटर क्लियर तो हमको पचार छी ओरिजिनल स्पीड कहि छी आ ओरिजिनल स्पीड कोठी देछि जोटा पचार छी सेटा ऑप्शन रे अछि हमको पचारला हां एक्चुअल स्पीड ऑफ द कहछि प्लेन चलो 600 अछि देखो केते केते अछि को बोल से बुझो 600 अछि ऑप्शन आ 750 अच्छी छुआ आ गए के 900 आ गए के 1200 किलोमीटर पर आवर देखो फास्ट कौन कर इजी नंबर को बसैब है ना 750 को बसैबनी टिके डिफिकल्ट लगे फास्ट इजी को बसैब 600 को बसाओ 900 को बसाओ 1200 को बसाओ 750 को छाड़ी दियो है ना फास्ट इजी इजी नंबर को बसाओ बुझे ना तो फास्ट मुझे 600 को बसैबी जी 600 को बसई देला पर साइड भी जी 1200 बाहर ठीक अच्छे जी बाहरलानी देखा क्लियर तो चलो ताले फास्ट 600 को बसाओ जब 600 को बसैबी छुआ एटा हो 600 माइनस 300 मान के 300 हो तले के छुआ 300 एटा के 2/3
300 300 कैनसल भलसे बुझो एटा केते हेबो 3 दूनी 6 200 देन 200 दूनी केते गला 400 देन एटा तो हेबो नाही एटा तो हेबो नाही एबे देखो 750 को छाड़ी देई थाओ ए प्रथम राउंड फिगर नंबर को बसौछि बुझि पाछ ना है ना जोड़ा मते बसै पर सुविधा हो एबे देखो 900 को बसौछि 900 को जदि बसैबा 900 900 माइनस 300 माने केते हो 600 बाय केते तळे तो केते होछि 300 एटा केते होछि रे छुआ 2/3 बसाओ एटा को बसेला पर जदि 1200 बाहरला तले ठीक अछि तले कर दियो 300 3 900 ही गला जे तो 3 3 कैंसिल ही गला तले देखो 900 को बसेला परे कोन ही गला एई साइड भी केते बाहरला 1200 बाहरिला तो 900 टा हमर सैटिस्फाई करी गला तो आंसर केते ही जबो को आंसर टा तुमर ही जबो 900 किलोमीटर पर आवर एटा ही आंसर नोट करो दी शीघ्र देखो 27 कौन कहला ए मैन ट्रैवल ए सर्टेन डिस्टेंस बाय ऑटो है ना एट द स्पीड ऑफ केते 25 किलोमीटर पर आवर एंड वॉक बैक केते कहूची एट द स्पीड ऑफ 4 किलोमीटर पर आवर क्लियर तो ए द जर्नी टू केते कहला 5 आवर केते छुआ 48 मिनिट द डिस्टेंस वाज केते एटा रेशियो मेथड भी करि परिबो मु कोन कहूची डिस्टेंस सेम होचली और डिस्टेंस सेम थे स्पीड रेशियो को उल्टे कौन छुआ तुम टाइम रेशियो पाई देख छुआ तले गो आउ केते बैक है ना देखो ताले तो स्पीड रेशियो जीपार स्पीड केते थिला जीबार थिला केते 25 आसबार केते 4 तले मु कहि पारबी स्पीड रेशियो मिली वाला आउ जदि मु कहै डिस्टेंस जदि सेम थिबो स्पीड रेशियो को उल्टे देले टाइम रेशियो तो केते बड़े 4 अनुपात केते 25 है ना जीवार और आसबार समय देइछ हमको केते 5 घंटा केते 48 मिनट 48 मिनट को 22 कर दियो तो 12 चौक 48 12 पंचांग 60 माने 5 पंचांग 25 4 29 माने 29/5 कहि पारिबी है ना बुझ पाछ ना जीवार समय आसबार समय को मिसेले केते 29/5 घंटा रेशियो रे केते 29 ले कहि पारिबी 29 यूनिट वैल्यू केते गला 29/5 आवर्स हेबो देन 1 यूनिट केते जीवो 1/5 बुझि पालो कि नहीं को तले एठी यदि गुणी देबा जीवार टाइम एठी गुणी देबा आसबार टाइम तो जीवार टाइम केते जीवो को 4 गुणी दियो एठी तो केते हो 4/5 जीवार टाइम हे गला 4/5 आवर्स आसबार टाइम केते जीवो गुणी दियो एठी इनटू 1/5 माने केते हो 5 आवर्स क्लियर तो एबे देखो जीवार स्पीड को जदि नेबो ए समय सहित गुणन करबो आ बैक स्पीड को जदि नेबो ए समय सहित गुणन करबो डिस्टेंस बाहरी जीवो डाउट हेबारे नहीं देखो ताले डिस्टेंस केमती बाहरीबो देखो जीवार स्पीड ता केते थिला ओरिजिनल रे भाई ओरिजिनल केते ओरिजिनल रे 25 अछि ना देन जीवार स्पीड ता ओरिजिनल रे केते 25 अरे सब से 25 बाहरी छी जीवार समय केते हला 4/5 तो देखो छुआ 5 पंचांग 25 5 चौक 20 किलोमीटर बाहर छी ना बाहर कि नहीं को सला एमती रे भी बाहर आंसर ना कौन कर आसबार स्पीड केते 4 एमती रे भी बाहर आसबार स्पीड केते रेशियो वाला नहीं ओरिजिनल बेटी 4 अच्छी आसबार स्पीड केते 4 आसबार समय केते 5 एमती रे भी 20 किलोमीटर बाहर जमती करो लेकिन जीवार स्पीड यदि नौचो जीवार टाइम को नेबो आसबार स्पीड को यदि नेबो आसबार समय को नेबो है ना तो आंसर ये तुम केते गला 20 किलोमीटर ही है सो आंसर ताले मु आशा करूँ जी जिन बुझे आराम से बुझी ओके बाय जय जगन्नाथ।